तो हेलो किसान भाइयों, मैं अमरजीत कुमार और मेरे पोल्ट्री हब चैनल में आप सभी किसान भाइयों का स्वागत है। तो किसान भाइयों, आज का जो टॉपिक है मेडिसिन ब्रीथीज के ऊपर है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। और अगर मेरे चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो ब्रीथीज के ऊपर आज का वीडियो ये काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है और हम पूर्ण जानकारी आपको देंगे। ब्रीथीज मेडिसिन किस बीमारी में काम आता है और इसका प्रयोग हम कब करेंगे और इसका डोजेज क्या होगा, ये पूरा जानकारी मिलेगा। इससे पहले मैं किसान भाई आपको बता दूं कि अगर आपके फार्म्स में सीआरडी की समस्या आए, क्योंकि ये जो मेडिसिन है सीआरडी का ही मेडिसिन है, ये बलगम होता है, ये कफ सिरप मेडिसिन है। तो इसलिए पहले बता देता हूँ कि आपके फार्म्स में जो है सीआरडी की समस्या बार बार आए, सर्दी की समस्या बार बार आए, तो सबसे पहले आप करें क्या, फार्म्स को जो है अच्छा से सफाई कीजिए। उसके बाद वाइट वॉश कीजिए। वाइट वॉश में जो है चूना, ब्लीचिंग, केरोसिन तेल होता है, ये सब मिला करके जो है आप अपने पूरा फार्म्स को जो है अच्छा से क्या करना है, साफ करना है। तभी आपके फार्म्स में जो है किसान भाइयों सीआरडी की समस्या नहीं आएंगे। बहुत सारे किसान भाइयों जो है इस बीमारी से परेशान हो चुके हैं, क्योंकि ये बीमारी प्रत्येक लॉट में देखने को मिलता है। तो इसका उपाय यही है, अच्छा से आप अपने फार्म्स को सफाई कीजिए, क्योंकि अगर ठीक से सफाई नहीं कीजिएगा तो आपके फार्म्स में जो है बैक्टीरिया जो है वो फार्म्स में ही रह जाते हैं। फिर क्या होता है, जब चिक्स डालिएगा तो वो बैक्टीरिया या वायरस है आपके फार्म्स में, आपके बर्ड में वो इन्फेक्टेड कर देता है। तो बार बार सीआरडी आ रहे हैं आपके फार्म्स में, तो सबसे बढ़िया उपाय है आप किसान भाइयों फार्म्स को जो है ठीक से आप साफ कीजिए। तभी आपके फार्म से जो है सीआरडी की जो समस्या है ख़त्म हो पाएंगे। और अगर फिर भी अगर आपके फार्म्स में जो है सीआरडी नहीं है, सीआरडी ख़त्म नहीं हो रहा है, तो करना पड़ेगा आपको किसान भाइयों, फॉगिंग करवाना होगा। फॉगिंग करा सकते हैं, नहीं तो एक और उपाय है, आप जो है KMNO4 और फार्मोलिन का जो है आप जो है रिएक्शन करके आप अपने फार्म्स में जो है धुआं करके जो है आप अपने फार्म से जितने भी वायरस और बैक्टीरिया है उसको ख़त्म कर सकते हैं। ऐसा करने से जो होगा आपके फार्म्स में बैक्टीरिया सब मर जाएंगे और आपके फार्म्स में बीमारी नहीं आएगा। एक और तरीका आपको बताते हैं किसान भाइयों, अगर आप जो है आप ऐसा बीमारी आपको बार बार आ रहा है तो अपने फार्म से जो है मिट्टी कुछ कटाव करके नया मिट्टी डालने के बाद भी होता है किसान भाइयों, आपके फार्म्स में जो है अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। क्योंकि पुराने मिट्टी में जो है वायरस बैक्टीरिया छुपा रहता है। आप देखे होंगे कुछ तो बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो आपको दिख जाएंगे, कुछ ऐसे छोटे छोटे बैक्टीरिया हो नहीं दिखते हैं। तो ये सब सारा आपको ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि पोल्ट्री में जो है मैनेजमेंट ही आपको आपके पोल्ट्री को अच्छा बना सकते हैं और आपको मुनाफा दिवा सकते हैं। तो पोल्ट्री में जो है एक एक मैनेजमेंट पे आप ध्यान दीजिएगा तो आप अपने पोल्ट्री में ज़्यादा डेवलप कर सकते हैं। अन्यथा आपके फार्म्स में अगर ऐसा बीमारी आ जाता है, ठीक है ना, तो आपका पूरा लॉट खराब कर देता है। तो ये बात आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए, ये सब जानकारी आपको कैसा लगा और आपको चाहते हैं पोल्ट्री मैनेजमेंट से रिलेटेड हम वीडियो बनाएं,
अपने फार्म्स का जो है शुरुआती कैसे करें, अपने फार्म्स को कैसे मैनेजमेंट करें, तो आप कमेंट कीजिएगा। तो हम अलग अलग प्रकार का वीडियो, मैनेजमेंट का वीडियो आपको बताएंगे कि आपको जो है पर्दा मैनेजमेंट कैसे करना है, उसके बाद आपको जो है वाटर मैनेजमेंट कैसे करना है, उसके बाद कुन्नी यानी कि रैकिंग मैनेजमेंट कैसे करना है। ये सब सारा आपको जो है छोटी छोटी बात पे ध्यान दीजिएगा, तो आपकी पोल्ट्री फार्म जो है तेज़ी से डेवलप होगा। आप अपने बिजनेस में अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो समझ गए होंगे। तो समझते हैं किसान भाइयों, आज का जो मेडिसिन है ब्रीथी, जो कि एक कफ सिरप मेडिसिन है। इसका प्रयोग हम कब करेंगे? जब आपके फार्म्स में सर्दी आ जाए, सीआरडी आ जाए, तो आप यूज कर सकते हैं। ये न्यू स्पार्क कंपनी का मेडिसिन है किसान भाइयों, और ये कफ सिरप मेडिसिन है। ये इसमें जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित बीमारी का ये मेडिसिन है, और खासकर ये इसका प्रयोग जो हम बर्ड को पिलाने में भी यूज कर सकते हैं, साथ साथ अपने फार्म्स में स्प्रे करने में भी यूज कर सकते हैं। जब इसको खोलिएगा किसान भाइयों, तो ये मेडिसिन आपको जो है विक्स की तरह इसका गंध होता है, और यही जो गंध होता है, जब आपके फार्म्स में सीआरडी आ जाता है, तो बर्ड के अंदर जो है ट्रैकिया, श्वसन नली जो होता है, उसमें जो है बलगम जमा होता है, और ये मेडिसिन जाने के बाद जो है वो बलगम को काटता है और काट करके ख़त्म करता है, और बर्ड को जो है राहत दिलाता है, बलगम ठीक करता है। तो ये मेडिसिन बहुत ही कारगर है, इसका प्रयोग जरूर कीजिएगा किसान भाइयों। सीआरडी में निश्चित तौर पे आपके जो है बर्ड में घरघराहट की समस्या हो, वो खत्म हो जाएगा। बर्ड आपका अच्छा से सांस लेगा। अन्यथा अगर आपके बर्ड में सीआरडी की समस्या हो, घरघराहट की समस्या हो, उसका ट्रीटमेंट आप सही से नहीं कीजिएगा, तो आपको जो है मॉर्टलिटी भी देखने को मिलता है, क्योंकि बलगम जो है श्वसन नली को जो हो जाम कर देता है, और जो है बर्ड जो है सांस लेने में बर्ड को परेशानी होता है। तो आप समझ गए होंगे इस मेडिसिन का रोल उसमें कितना अच्छा काम करेगा। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हुआ, और हम आपको बताएंगे इसका प्रयोग जो है आप जो है रात भर के पानी में 2 लीटर पानी में 1 ml के अनुसार आप 3 से 4 दिन दीजिएगा। आपके बर्ड से जो है घरघराहट की समस्या खत्म हो जाएगा। साथ साथ आपको जो है एक एंटीबायोटिक मेडिसिन लीवोफ्लॉक्सासिन जैसी कि रेस्ट्रिक्ट एल, उस मेडिसिन का प्रयोग भी कर सकते हैं। और उस मेडिसिन का प्रयोग करने के बाद होता क्या है, वो एंटीबायोटिक है, और एंटीबायोटिक का काम होता है जो बैड बैक्टीरिया हो उसको खत्म करना होता है। उसका जो डोजेज होगा रेस्ट्रिक्टेल का 1 लीटर पानी में 1 ग्राम, वो भी चला सकते हैं। ये हम सिर्फ ये मेडिसिन जो है बलगम के लिए है, कफ सिरप मेडिसिन है। मनुष्य में भी जो कफ सिरप होता है उसको ख़त्म करने के लिए हम लोग सर्दी होता है, उसको ख़त्म करने के लिए हम कफ सिरप का प्रयोग करते हैं। उसी प्रकार जो है मुर्गी में भी ये प्रयोग होता है। तो समझ गए किसान भाइयों, जब आपके फार्म्स में छिक की समस्या हो, घरघराहट की समस्या हो, तो 1-2 लीटर पानी में 1 ml के अनुसार 3 से 4 दिन आप रात भर के पानी में दीजिए। साथ साथ आप किसान भाइयों स्प्रे भी कर सकते हैं अपने फार्म से, जिसका डोजेज होगा 1 लीटर पानी में 5 ml डाल करके आप अपने फार्म्स के अंदर और बाहर स्प्रे कर दीजिएगा। निश्चित तौर पे आपके फार्म से जो है घरघराहट की समस्या, सीआरडी की समस्या से राहत होगा। ये
जरूर होगा किसान भाइयों, तो समझ गए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आप लोग सपोर्ट कीजिए किसान भाइयों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अपने दोस्तों में, एक गांव में जो है किसान भाइयों बहुत सारे फार्मर होते हैं, तो सभी फार्मर्स को अपने से सब्सक्राइब करवाइए, ताकि वो सब फार्मर भी मेरे वीडियो का फायदा ले सके और अपने बर्ड को स्वस्थ रख सकते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।